हाय हेलो नमस्ते, वेलकम टू एसवी इलेक्ट्रॉनिक्स। ये है मेरा पीसी। ये क्रिएटर का स्पेसिफिकेशंस को ध्यान में रख के ये बिल्ड किया। ये बिल्ड पूरा ये बॉक्स के अंदर क्या क्या कंपोनेंट्स आएगा वो अभी हम देखेंगे। अभी आप देख सकते हैं मेन चीज़ है हमारा ग्राफिक कार्ड, रैम, और मैंने यूज़ किया इस पर Ryzen 5 का प्रोसेसर और गीगाबाइट का मदरबोर्ड यूज़ किया। और इसका एक एक कंपोनेंट के बारे में बताते जा रहा हूँ। आप इधर देख सकते हैं गीगाबाइट के तरफ से AMD B450M का मदरबोर्ड यूज़ किया हूँ। इसका प्राइस MRP आप देख सकते हैं 9100 है। इस पर Ryzen चिपसेट AM सॉकेट 4 है, तो इस पर Ryzen 5 तक सभी प्रोसेसर इस पर फिट हो जाएगा। Ryzen 7 के लिए थोड़ा इससे बेटर वाला मदरबोर्ड लेना पड़ता है। मैं बेसिक लेवल का बेस्ट पीसी बिल्ड किया हूँ। आप इधर देख सकते हैं मदरबोर्ड में पूरा स्पेसिफिकेशन अभी दिखा रहे हैं, और उस पर NVMe का स्लॉट भी है और डिजिटल VRM सोल्यूशन भी है। और ईथरनेट का बताएगा नहीं, मैंने खुद से स्पीड टेस्ट किया, वो भी लिंक में डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, वो वीडियो भी आप देख सकते हैं। ये इसका AMD Ryzen 5 का 5600X टॉप एंड प्रोसेसर यूज़ किया है इसमें Ryzen 5 का। और इसके अंदर एक प्रोसेसर के साथ एक कूलर भी आता है। वही कूलर मैंने यूज़ किया, स्टॉक कूलर को ही। इसका MRP आप देख सकते हैं 42,000 है, और ऑनलाइन का प्राइस आप इधर देख सकते हैं 18,990 है। तो मैंने कितना में लिया वो भी आपको लास्ट में दिखाएगा। और इस पर SSD यूज़ किया, क्रूशियल के तरफ P2 का मॉडल का यूज़ किया। और नेक्स्ट आता है हमारा रैम आप इधर देख सकते हैं स्पेक्ट्रिक्स D60G XPG के तरफ से बहुत अच्छा वाला रैम है। ये 3200 मेगाहर्ट्ज़ का रैम है। ये 8 GB का 2 लगा दिया। और इसका MRP देख सकते हैं 13,999 है। हमारा मेन चीज़ इस पे आता है ग्राफिक कार्ड मैंने यूज़ किया Zotac का। Zotac 8 GB ट्विन फैन वाला OC एडिशन 3050 ग्राफिक कार्ड यूज़ किया हूँ। आप इससे 1080p में आपको काम कर रहे हैं तो 1660 सुपर इज़ मोर देन एनफ। 1660 सुपर आपको बहुत ज़्यादा हो जाएगा, उसी में आप आराम से काम चला सकते हैं। मैंने ज़्यादा 4K में वीडियोस डालता हूँ, उसके लिए मैंने ये 3050 चूज़ किया। और नेक्स्ट आता है हमारा पावर सप्लाई PF650 का डीप कूल के तरफ से। ये बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देने वाला पावर सप्लाई है, इस पर कोई इश्यू नहीं आता, प्लस 5 साल का वारंटी भी मिल रहा है। इसके बॉक्स के ऊपर मेरे को किधर भी MRP दिखाई नहीं दिया। आप इधर ऑनलाइन प्राइस देख सकते हैं। और मैंने एक माउस भी ले लिया GM60 ANT के तरफ से। इसका MRP 899 है, ऑनलाइन प्राइस 349 है। ये मेरे को CPU लेने के टाइम वो फ्री में दिया। ये इसका कैबिनेट है, कैबिनेट भी बहुत अच्छा है। इस पर 4 फैंस आता है विथ RGB। बेस्ट प्राइस में बेस्ट कैबिनेट है ये प्राइस में बहुत अच्छा सा कैबिनेट नहीं मिल सकता। और आप इधर मदरबोर्ड में पोर्ट्स आप क्लियरली देख सकते हैं। आप इधर देख सकते हैं Zotac गेमिंग GeForce RTX 3050 और एक क्रूशियल का 250 GB NVMe लगाया।
और ये मेरा प्रोसेसर विथ स्टॉक कूलर। जो बॉक्स के अंदर आएगा ना कूलर वही काफ़ी है, उससे ज़्यादा आप लेने का नहीं चाहिए। को बजट है तो आप लिक्विड कूलर उस तरफ जा सकते हैं। मैंने तो इस पे काम मेरा चल रहा है, कोई इश्यू नहीं। और मैंने इसका परफॉर्मेंस टेस्ट भी दिखा रहा हूँ। ये तो मैंने 4K में रिकॉर्ड किया, मेरा स्क्रीन रिकॉर्ड 4K में रिकॉर्ड हुआ है। तो देख सकते हैं जो आपने वीडियो देखा ना वही वीडियो इधर मैं एक्सपोर्ट करके दिखा रहा हूँ। इधर सिर्फ 2-3 लेयर्स ही है इसमें और कुछ ज़्यादा नहीं है। 5 मिनट 40 सेकेंड का वीडियो है। फटाफट इसको एक्सपोर्ट कर देंगे। एक्सपोर्ट करके कितना टाइम लेता है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। आप इधर देख सकते हैं 4K रेजोल्यूशन सेट है और हार्डवेयर एनकोडिंग ऑन कर दिया और इधर बिट रेट 20 में किया हूँ। मैं हमेशा यही सेटिंग्स में एक्सपोर्ट करता हूँ। कभी भी मैंने वीडियो एक्सपोर्ट किया तो यही फॉर्मेट में मेरा वीडियोस एक्सपोर्ट होगा। पहले टाइमर ऑन कर दिया, एक्सपोर्ट का बटन भी प्रेस कर दिया। तो आपको इधर परसेंटेज नंबर दिखाई दे रहा होगा, सिर्फ वो परसेंटेज के ऊपर और टाइमर के ऊपर ध्यान दीजिए। और मेरा ये RTX 3050 आप इधर देख सकते 95% के ऊपर ही ये काम कर रहे हैं, क्योंकि इस पर 4K स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी चालू है और टाइमर भी चालू है और हमारा प्रीमियर प्रो भी ओपन है। उसके लिए तो ये पूरा काम कर रहा है, उसके लिए उतना ले रहे हैं। मेरा विंडोज़ 11 है कि उसके लिए ये थोड़ा ज़्यादा ग्राफिक्स कार्ड यूज़ कर रहा है। अगर आपका विंडोज़ 10 है तो और कम भी यूज़ होता है। मैंने विंडोज़ 10 में पहले मेरा विंडोज़ 10 ही इंस्टॉल था। विंडोज़ 10 में मेरे को CPU अराउंड 40% 50% पहुँच रहा था और GPU आके अराउंड 40 to 50% ही पहुँच रहा था। अगर आप में विंडोज़ 11 में है तो आपको ज़्यादा ग्राफिक कार्ड यूज़ होता, CPU कम यूज़ होता। आप देख सकते हैं इधर 4 मिनट 33 सेकेंड्स में पूरा 5 मिनट्स का वीडियो एक्सपोर्ट हो गया विथ 4K रेजोल्यूशन में। आप इधर देख सकते हैं उसका प्रॉपर्टीज़ भी मैं एक बार दिखा देता हूँ। इधर देखिए 827 MB का वीडियो ये आउटपुट आया। इधर रेजोल्यूशन भी आप देख सकते हैं। वीडियो भी प्ले करके दिखा देता हूँ। उसका ऑनलाइन का डिफरेंस और ऑफलाइन का डिफरेंस मैंने दिखा दिया। ऑनलाइन में इंक्लूड GST होता है, ऑफलाइन में GST ऐड करना पड़ता है। और मैंने इस पर ज़्यादा खर्चा करने के लिए नहीं इंटरेस्ट था, उसके लिए मैंने पुराना मेरा कीबोर्ड वही यूज़ कर रहा हूँ, मेरा पुराना मॉनिटर वही यूज़ कर रहा हूँ। पूरा यूट्यूब में गेमिंग के अलावा ओनली प्रीमियर प्रो का ये बेसिक स्पेसिफिकेशन में आपको वीडियो कहीं पे नहीं मिलेगा। आप ये वीडियो रेफरेंस लेके आपका PC बिल्ड कर सकते हैं। ये बेटर है, बेस्ट है, बेटर नहीं बोलना, बेस्ट है, बेस्ट कॉन्फ़िगरेशन है। अगर आप 1080p कर दिया तो 10 मिनट का वीडियो तो आपका 2 मिनट में एक्सपोर्ट हो जाएगा, वो मैं 100% श्योर बताता हूँ। होप यू लाइक दिस वीडियो। ये वीडियो आपको पसंद हो तो एक लाइक कर दीजिए, कुछ डाउट्स है तो कमेंट कीजिए, ये मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।